आउट हो गई, हट जा। नहीं झेल पाई। बैठ जाओ सब, जो आउट हो गए वो बैठ जाओ। ध्यान रखो, ध्यान रखो, ध्यान रखो, किसी के पास में आ सकती है। माइंड बैलेंस खेल है, किसी के पास भी आ सकता है, सतर्क रहो बस। अमन आउट हो गया, बैठ जा। रौनक आउट। ले लिया साक्षी ने, आउट। आउट हो गया। और अक्षिता ने झेल लिया। आउट हो गई आरती। नहीं, वो कैसे कुछ भी हो, सर को तो आउट करना है। आप लोग आउट क्यों हो रहे हो? आउट। है ये एक्टिव है, ये लड़का एक्टिव है खेलने में भी। अपनी बैठ जा। किरण ऐसे खेलने में तो एक्टिव है, पढ़ने में ही कमजोर है। कुछ ही बच्चे बचे हैं, बस आउट करने हैं सबको। लगभग आउट हो चुके हैं। साक्षी भी गई अब, आउट। रोहन तो ही कर सकेगा। राधा वेरी गुड, बहुत अच्छा खेल रहे हो। हाँ, ऐसा के हाथ ही नहीं है, ऐसा ही। हाँ, ये तो गलत गई, साइड में होके गया, बच गई है ऐसा। आउट। ये दोनों आउट। प्रियांशी आउट। अब कुछ ही 3-4 बच्चे बचे हैं बस आउट होने में। छोटे बड़े खोटे हैं, ये आउट होने वाले नहीं है अब से, जल्दी से। खेलने में तो माहिर है ये। वेरी गुड, बहुत अच्छा खेल रहे हो। सर को ही आउट कर दो।
बहुत अच्छा खेल रहे हो तीनों, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अभी ध्यान रख रहे भाई आपने कहीं आओगा वो और आ गया महंगा तेज भी आ सकती है।